राम राम भाई सभी साथियों को। अब आप पहुंच गए हाँ दुकान पर, और दुकान पर आगे देखूँ तो अपने दोनों बिजली वाले डॉक्टर एक नया सौदा का चूरदा खड़े थे। मुहारा यू क्या सौदा है? बोले जी यू है गैस गीजर, और कस्टमर का रहा है अर्जेंट में ठीक करके देना है। फिर मुखा डील क्या की है पड़ बगाओ इसने, तो जुट जाते हैं दोनों कार्रवाई पर। और इनने इसके साथ के कार्रवाई करी, के पुर्जे बदले इसके, आओ दिखाते हैं आपको।